अस्सलाम वालेकुम। मैं शानदार की बात बनाने जा रहे हैं चावल के पकौड़े। ये बहुत मज़े के होते हैं, बहुत कम चीज़ों से बनते हैं। इसको बनाने के लिए तो हमें चीज़ें चाहिए। एक कप चावल लिया हमने, फिर एक अंडा लिया है और 5 खाने के चमचे बेसन लिया, आधा कप मटर लिया हमने और एक अदद प्याज, 1.5 टेबल स्पून नमक और 1 टीस्पून चाट मसाला, पीसी मिर्च, गरम मसाला 1 टीस्पून लेना है। एक कप चावलों को बाउल में डाल के अच्छे से मैश कर लिया हाथों से। मैंने एक अदद प्याज को बारीक बारीक चॉप कर लिया है। हमने यहाँ पे प्याज डाल देना है बारीक चॉप कर, मसाले डाल देना है चावलों के अंदर, मटर डाल देना है, अच्छे से मिक्स करना है। अच्छे से बेसन डाल देना है और मिक्स करना है फिर अच्छे से। अब हम इसमें अंडा डाल देंगे और मिक्स करेंगे। ये अंडा बाइंडिंग का काम करेगा। तेल गरम होने के लिए रख देना हमने और पकौड़े डाल देना है। अब हमने इसको पंच नहीं करना है, ऐसे ही रहने दें। अब हमने इसे फ्लिप कर देना। पंच से ब्राउन हो जाएंगे तो हम इसे निकाल लेंगे। मजे के बनता है, आप इसे जरूर ट्राई कीजिएगा। और अब हम इसे निकाल लेंगे। हमारे चावल के पकौड़े बन के रेडी है। आप हमारे चैनल को लाइक, शेयर, कमेंट और सब्सक्राइब करें। अल्लाह हाफिज़।